Assalamu alaikum friends, welcome to my YouTube channel budgies parrot Salcott. Subscribe my YouTube channel, press bell icon. वेलकम करता हूँ मैं आपको अपने चैनल budgies parrot Salcott में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपने अपने budgies parrot को सॉफ्ट फूड यानी पालक कैसे देनी है और इसके क्या फ़ायदे हैं। तो व्यूअर्स, जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने पालक की जो पत्तियां हैं इनको अलग कर लिया प्लेट के अंदर, जो कि मैंने पानी के अंदर अच्छी तरह से साफ़ की थी क्योंकि इनमें डस्ट होती है और बेहतर है कि आप इन्हें अच्छी तरह से धो लें। इसका ये फ़ायदा होगा कि आपके जो बजीज़ हैं, आपके लुटीनो, रिंग नेक, कोई भी बर्ड्स हैं, ये इंशाल्लाह इसको अच्छी तरह से खाते हैं और इनके लिए ये विटामिन है। इसलिए क्योंकि ये गर्मियों में आप तकरीबन हफ्ते में एक दफ़ा ज़रूर दीजिए या महीने में एक दफ़ा ज़रूर दीजिए, क्योंकि इनमें एनर्जी की मकदार काफ़ी ज़्यादा होती है और ये सॉफ्ट फूड इनकी ब्रीडिंग में बहुत ही कारआमद है। बॉइल्ड राइस, उबली हुई गंदम और ये पालक के पत्ते, ये तीनों चीज़ें ही बहुत मुफीद हैं इनके लिए। और आप पर पेड़ के लिए आप तकरीबन दो पत्ते जो है ना वो कर लीजिए अलहदा और अच्छी तरह से साफ़ करके रखिए और इनको ऑफ़र कीजिए। इंशाल्लाह आपके बजीज़ ना तो बीमार होंगे और ना किसी किस्म का मसला होगा। और बाकी और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, इंशाल्लाह मैं आपको बताऊँगा। हम अपने बजीज़ को ये ऑफ़र करते हैं। तो व्यूअर्स, जैसे कि आप जानते हैं कि गर्मियां स्टार्ट हो चुकी हैं, अप्रैल का महीना एंड होने जा रहा है और इसके लिए बेहतर है कि आपने इनको सॉफ्ट फूड जो है उसकी रूटीन, ख़ासकर जब बेबीज़ निकलते हैं तो उनको चावल बॉयल जो राइस है ना वो ज़रूर दीजिए। और अपने तोतों का ख्याल रखिए क्योंकि गर्मी में इनको एहतियात की बहुत ज़रूरत है और जितना हो सके इनको ठंडा रखिए। और ये देखिए मैं ऑफ़र करने जा रहा हूँ, ये लेके आया हूँ। इस तरह ही मैंने इनके केज में रखा है और दरवाज़ा एहतियात से बंद कीजिए। केज को तरीके से बंद कीजिए क्योंकि इस तरह बजेस जो हैं वो बाहर की तरफ भागने की कोशिश करते हैं और कई ऐसे भी वाक़यात हो चुके हैं कि ये बजेस उड़ जाते हैं। और ये मेरा बहुत पुराना बजेस है, ये वाला जो है ना, और ये देख रहा है कि मैंने यहाँ पे डाले हैं और मुझे नहीं दिया इसने। ये देखिए इतने शौकीन होते हैं ये कि साथ ही ये खाना शुरू कर दिया इन्होंने आके। ये देखिए कैसे खा रहा है उसको। तो व्यूअर्स, जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे भी ये तीसरा भी आ गया। ये चौथा भी आने लगा। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। व्यूअर, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट बजीज़ प्रेस बेल आइकॉन। और अपनी दुआओं में याद रखिए। देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं अगली वीडियो में।